ये टायर पार्ट गया, तो टायर दुकान बोलेगा ये टायर खत्म हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें आप अंदर से पेस्ट मारने से इसकी देखिए अंदर साइड ये बड़ा हुआ है, इसको अंदर से ये डालने से ये डालने से काम आपको चल जाएगा। ये वाला पेज अंदर से ये जगह में बंद कर देगा, तो इसको थोड़ा दाम ज़्यादा लेगा, लेकिन ये डालने से आपका टायर चलेगा। ये डालने MRF का टायर है, स्विफ्ट का है 165 80 R14। कोई टायर दुकान बोलेगा ये टायर पार्ट किया पूरा खत्म हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको इसमें पेज जमा मार के चला नहीं सकता है, चलेगा अभी चलेगा, कम से कम 1 साल कम से कम चलेगा। चलो देखिए पेज कैसे पेज बनता है। देखिए अभी इसको बढ़िया से चार्ज लिया, अभी इसको जगह में वही बैठा देगा बस।